2 अंडे हैं जो मैं मुर्गी के लेके आई हूँ। ये मेरे पिजन का दूसरे पिजन का है केज। अब इसमें मैं 2 मुर्गी के अंडे रखूँगी और फिर देखती हूँ ये भी बैठते हैं या नहीं। अब ये किंग कबूतर आ चुके हैं। अब हम इनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, घास मैंने रख दिया है और मुर्गी के अंडे भी रख दिए हैं। अब ये पिजन कबूतर आ गए हैं और जो है ना फिर हम सुबह को देखेंगे ये बैठे हैं या नहीं बैठे। ठीक है, गुड बाय।